बोल श्यावरी रामचंद्र भगवान की जय। हाँ तो अभी गरुड़ जी का कुसुम ऋषि के पास गए हैं, उनके मोह के अभिमान के पर्दे को हटाना था। ये सब श्री राम जी की माया थी। अब उसी कथा का श्रवण हम करेंगे। शिव विरंची कहु मोही को है बपुरा आन, अजय जानी भजई मुनि मायापति भगवान। रायो गरुड़ जह बसई भुसुंडा, मति एकुंठ हरि भक्ति अखंडा। देखी सैल प्रसन्न मन भऊ, माया मोह सोच सब गए हूँ। करी तड़ाग मज्जन जल पाना, बट कर गए हरे हृदय हर्षाना। व्रत व्रत विहंग तह आए, सुने राम के चरित सुहाए। कथा आरंभ करे सोई चाहा, देखी समय गए हूँ खगनाहा। आवत देखी सकल खग राजा, हर्षो बाय सहित समाजा। अति आदर खगपति कर कीना, स्वागत पूछी सुहासन दीना। करी पूजा समेत अनुरागा, मधुर वचन तब बोले उकागा। नाथ कृतारत भयो मैं तब दर्शन खगराज। आयसु देव हूँ सो करो, अब प्रभु आयसु के ही काज। गरुड़ जी का वृंद जी के पास पहुंच चुके हैं और विनति कर रहे हैं कि हे नाथ में हे पक्षीराज, आपके दर्शन से मैं कृतार्थ हो गया। आप जो आज्ञा दे अब मैं वही करूँ। हे प्रभु, आप किस कार्य के लिए आए हैं? पक्षीराज गरुड़ ने कोमल वचन कहे, आप तो सदा ही कृतार्थ रूप है, जिनकी बड़ाई स्वयं महादेव जी ने आदर पूर्वक अपने श्रीमुख से की है। सदा कृतार्थ रूप तुम्हें कहूँ मृदु वचन खगेश, जेहीं की स्तुति सादर निज मुख की नह महेश। सुनो उतात जेहीं कारण आय हूँ, सो सो भय दरस्त भले हूँ। देखी परम पावन तब आश्रम, गुरु मोह संशय नाना भ्रम। अब श्री राम कथा थी पावनी, सदा सुखद दुखपुंज नसावनी। सादर ताप सुना हूँ मोही, बार बार बिनवाऊँ प्रभु तो ही। सुनत गरुड़ कर गिरा विनीता, सरल सुप्रेम सुखद सुपनीता। भय तासु मन परम उठाहा, लाग कहे रघुपति गुन गाहा। प्रथम ही अति अनुराग भवानी, रामचरित सर कहे सी बफानी। पुनि नारद कर मोह अपारा, कहे सी बहुरी रावण अवतारा। प्रभु अवतार कथा पुनि गाहे, तब सीचु चरित कहे सी मन लाई। बाल चरित विविध विधि, मन मह बरम उत्साह। इसी आगमन कहे सी पुनि श्री रघुवीर विवाह। बहुरी राम अभिषेक प्रसंगा, पुनि रप वचन राम रस भंगा। पूर्वासी ने कर विरह विषादा, कहीं सी राम लक्ष्मण संवादा। विपिन गवन केवल विपिन कवन केवट अनुरागा, सुर सरी उतरी निवास प्रियागा। बाल प्रभु मिलन बखाना, चित्रकूट जी में बसे भगवाना। सदा सचिवागन नगर नगर नृप मरना, भरता गवन प्रेम महु वरना। करी नृप क्रिया संग पूर्वासी, भरत गए जहाँ प्रभु सुखरासी। पुनि रघुपति बहुविधि समझाहे, ले पादिका अवधपुर आए। भरत रहनी सुरपति सुत करनी, प्रभु अरु अत्रि भेंट कनी बरनी। कही विराद वज यही विधि, देह तजी सर्वंग। बरनी सुति चन प्रीति पुनि, प्रभु अगस्ती सत्संग। कही दंडक वन पावन ताई, गीत मैत्री पुनि तिन गाही। पुनि प्रभु पंचवटी कृत वासा, भंज सकल मुनिन की त्रासा। पुनि लक्ष्मण उपदेश अनुपा, सुन पंखा जिनी किनी कुरूपा। खर दूषण वद बहुरी बखाना, जिनी सब मरमु दसान जाना। दस कंधर मारीच बत कही, जय विधि भई सो सब तेह कही। पुनि माया सीता कर हरना, श्री रघुवीर विहय कछु वरना। पुनि प्रभु गीत क्रिया जिनी कीनी, कवि कबंद सर्वीन गति दीनी। बहुरी विरह वर्णत रघुवीरा, जय विधि गए सरोवर तीरा। प्रभु नारद संवाद कही, मारुति मिलन प्रसंग। पुनि सुग्रीव मिताई, बाली प्राण कर भंग। कपि ही तिलक करी प्रभु कृत, शैल प्रबर सन बास। वर्णन वर्षा शरद अरु, राम शेष कपि त्रास। जय विधि कपि प्रति किस बठाए, सीता को सकल सिधाए। विवर प्रवेश किन्हे जय भाति, कपिल बहुरी मिला संपाती। सुनी सब कथा समीर कुमारा, नागित भयो पयो धिय पारा। लंका कपि प्रवेश सिंहना, पुनि सीत ही धीर जूत दिन दीना। बन उजारी राम नहीं प्रबोधि, पुर दही नागयो बहुरी पहो दी। आए कपि सब जय रघुराई, वैदही की कुशल सुनाई। सेन समेती जथा रघुवीरा, उतरे जाई बार निधि तीरा। मिला विभीषण जय विधि आई, सागर निगह कथा सुनाई। सेतु बांधी कपि सेन जिनी, उतरी सागर पार। गयो बसी थी वीर बर, जय विधि बाली कुमार। निशिचर की से लड़ाई बरनसी, विविध प्रकार कुंभकर्ण घननाद कर। बल पौरुष संघार निशिचर निकर मनन मिधिनाना। रघुपति रावण समर बखाना, रावण वध बंदोदरी शोका। राज विभीषण देव अशोका, सीता रघुपति मिलन बहोरी। सुरन किन स्तुति कर जोरी, पुनि पुस्तक चढ़ी कपिन समेत। आवत चले प्रभु कृपा निकलता, जय राम नगर निज आए। बायस विशद चरित सब गाये, कहीं सी बहोरी राम अभिषेका। पूर्व वर्णत नृप निधि अनेका, कथा समस्त भुसुंडी बखानी। जो मैं तुम्हें सन कहीं भवानी, सुनी सब राम कथा खगनाहा। कहत वचन मम परम उठा, गहूँ मोर संदेश नेहु सगल। रघुपति चरित भयऊँ राम पद नेह, तव प्रसाद बायस तिलक। मोहि भयो अति मोह प्रभु, बंधन रन मोहनी। श्री चिदानंद संदोह, राम विकल कारण कवन।
मुसुंडी जी ने वह सब कथा कही जो हे भवानी मैंने तुमसे कही। सारी राम कथा सुनकर बक्शीराज गरुड़ जी मन में बहुत आनंदित होकर वचन कहने लगे। श्री रघुनाथ जी के सब चरित्र मैंने सुने जिससे मेरा संदेह जाता रहा। हे काक्षिरोमणि आपके अनुग्रह से श्री राम जी के चरणों में मेरा प्रेम हो गया। युद्ध में प्रभु का नाग पास से बंधन देखकर मुझे अत्यंत मोह हो गया था कि श्री राम जी तो सच्चिदानंद घन है तो वे किस कारण व्याकुल है। बिल्कुल ही अलौकिक मनुष्यों का सा चरित्र देखकर मेरे हृदय में भारी संदेह हो गया। मैं अब इस भ्रम को इस संदेह को अपने लिए हित करके समझता हूँ। कृपा निधान ने मुझ पर यह बड़ा अनुग्रह किया। जो धूप से अत्यंत व्याकुल होता है वही वृक्ष की छाया का सुख जानता है। हे तात यदि मुझे अत्यंत मोह न होता तो मैं आपसे किस प्रकार मिलता। देखी चरित नर अनुसारी भयो हृदय मम संशय भारी सोई भ्रम अब हित करी माना कि न अनुग्रह कृपा निधाना। जो अति आतप व्याकुल होई तरु छाया सुख जा नहीं सोही। जो नहीं होत मोह अति मोही मिलते उतात कवन विधि तो ही सुनित उतनी हरि कथा सुहाई। अति विचित्र बहुविधि तुम्हें गाही निगमागम पुराण मत इहा करनी सिद्ध मुनि नहीं संदेहा। सत संत विशुद्ध मिलहि परितेहि चित वही राम कृपा करी जही। राम कृपा तव दर्शन भयो तव प्रसाद सब संचय कहूँ सुनि व्यंग पति बानी सहित विनय अनुराग। पुलक गात लोचन सजल मन हर्ष्यं अति काग। श्रोता सुमति सुशील सुचि कथा रसिक हरिदास पाई उमाति गोप्य गई सज्जन कही प्रकाश। बोले उकाक भुसुंडी बहोरी नभग नाथ सर प्रीति न थोरी सब विधि नाथ पूजा तुम मेरे कृपा पात्र रघुनायक केरे तुम्हें न संशय मोह न माया मोह पर नाथ की मैं तुम दाया। पठई मोह निष्खग पति तोही रघुपति दीनी बढ़ाई मोही तुम्हें निज मोह कही खग साई जो नहीं कछु आचरे की गोसाई। नारद भव गिरंती सनकादि देवनि नायक आत्मवादी मोह न अंत किन्ह केही केही को जग काम न चाव न जही। तृष्णा केही न की न बोराहा केही कर हरत क्रोध निहाँ। ज्ञानी तापस दूर कभी कोविद गुण आगार केही के लोग विडम बना किन्ह नही संसार। श्री मधवक्र न की न केही प्रभुता बधिर न काही मृग लोचनी के नयन सर को अस लाग न जाही। गुण कृत सन्य पात्र के ही कौन मान मदत जऊ नि बेहूँ जोबन जवर के ही नहीं बलवाना ममता के ही कर जस नसावा। मच्छर काही कलंक न लावा काही न शोक समीर डोलावा चिंता सोपनी को नहीं खाया को जग जाहि न व्यापी माया। मच्छरदार ने किसको कलंक नहीं लगाया शोक रूपी पवन ने किसे नहीं हिला दिया। चिंता रूपी शापनी ने किसे नहीं खाया जगत में ऐसा कौन है जिसे माया न व्यापी हो। वीत मनोरथ दारु शरीरा जही ने लाग गुण को अस धीरा सुत वित लोक इच्छना तीनी कहीं के मति इन्हें कृत न मलिनी। यह सब माया कर परिवारा प्रबल अमिति को बैरन पारा श्री चित्रानंद जाहि डेराही अपर जीव के ही लेखे माही व्यापी रहो संसार महुमाया। कटक प्रचंड सेनापति कामादि भक्त दम्भ कपट पाषंड माया की प्रचंड सेना संसार में छाई हुई है। काम आदि काम क्रोध लोभ उसके सेनापति है और दम्भ कपट और पाखंड योद्धा है। सो दासी रघुवीर के समझे मिथ्या सोपी छूट न राम कृपा बिनु नाथ के रूप दुरूपी। वह माया रघुवीर जी की दासी है यदि समझ लेने पर वह मिथ्या ही है किंतु है श्री राम जी की कृपा के बिना नहीं छूटती। हे नाथ यह मैं प्रतिज्ञा करके कहता हूँ। बोल श्यावर राम चंद्र भगवान की जय। जो माया सब जगह ही नचावा जासु चरित लकी काऊ न पाहा सोई प्रभु गुरु विलास पग राजा नाच नटी इव सहित समाजा सोई सच्चिदानंद घन रामा अज विज्ञान रूप बल धामा व्यापक व्याप्यम का अखंड अनंता अखिल अमोघ शक्ति भगवंता। अगुण अद्र असि रघुपति लीला उर्गारी दनुज में मोहनी जन सुकारी जय मति मलिन विषय बम कामी प्रभु पर मोह धर्मी इय स्वामी नयन दोष जा कह सब होई पीत परन ससी कहूँ गह सोही। जब जे ही ऋषि भ्रम हुई खगे सासो कह पश्चिम दयो उयउ दिनेसा लोका रूढ़ चलत जग देखा अचल मोह बस आपो ही लेखा। बालक धम्म में धर्म ही गुराही बालक धम्म ही गुराही कहीं परस्पर मिथ्या बाधी। लोका पर चढ़ावा मनुष्य जगत को चलता हुआ देखता है और मोह बस अपने को अचल समझता है। बालक घूमते हुए चक्राकार दौड़ते हैं घर आदि नहीं घूमते पर वे आपस में एक दूसरे को झूठा कहते हैं। हरि विषय कसमो व्यंगा सपने नहीं अज्ञान प्रसंगा माया बसमती मंदा भागी हृदय जमनिका बहुविधि लागी। हे गरुड़ जी श्री हरि के विषय में मोह की कल्पना भी ऐसी है। भगवान में तो सोपन में भी अज्ञान का प्रसंग नहीं किंतु जो माया के वश मन बुद्धि भाग्यहीन है जिनके हृदय पर अनेकों प्रकार के पर्दे पड़े हैं वे मूर्ख हट के वश होकर संदेह करते हैं और अपना ज्ञान श्री राम जी पर आरोपित करते हैं। तेस हट हट बस संशय करही निज ज्ञान राम पर धरही। काम क्रोध मद लोभ रति ग्रह व्यक्त दुख रूप ते किमि जानहि रघुपति मूढ़ परे तम कूप।
निर्गुण रूप सुलभ अति सगुण जानन कोई सुगम अगम नाना चरित सुनी मुनि मन धर्म होई। जो काम क्रोध मद लोभ में रत है दुख स्वरूप घर में आ सकते हैं वे सिर रघुनाथ जी को कैसे जान सकते हैं। वे मूर्ख तो अंधकार रूपी कुएं में पड़े हुए हैं। निर्गुण रूप अत्यंत सहज है सहज समझ आ जाने वाला है परंतु गुणाती के दिव्य सगुण रूप कोई नहीं जानता। इसलिए उन सगुण भगवान के अनेक प्रकार के सुगम और अगम चरित्रों को सुनकर मुनियों के भी मन को भ्रम हो जाता है। सुनु खगेश रघुपति प्रभुताई कहूँ जथामति कथा सुहाई जैन विधि मोह भयो प्रभु मोहि सोऊँ सब कथा सुनाऊँ तो हूँ। हे पक्षीराज गरुड़ जी श्री रघुनाथ जी की प्रभुता सुनिए। मैं अपनी बुद्धि के अनुसार वह स्वामी कथा कहता हूँ। ये प्रभु मुझे जिस प्रकार मोह हुआ वह सब कथा भी आपको सुनाता हूँ। राम कृपा भाजन तुम्हताता हरि गुण प्रीति मोहि सुखदाता ताते नहीं कछु तुम ही दुखा दुराऊँ परम रंग मनोहर गाऊँ सुनाऊँ राम कर सहज सुनाऊँ जन अभिमान राखे काऊँ संस्कृत मूल शूल प्रदाना सकल शोकदायक अभिमाना ताते कृहि कृपा निधि दूरी सेवक परमम तात दूरी जिन शिशु तन ब्रन होई गोसाही मातु चिराव कठिन की नाई जद की प्रथम दुख पावई रोवई बाल अधीर व्याधि नाशित जननी गणती न सो शिशु धीर तिनी रघुपति निज दास कर हरही मान हित लागी तुलसीदास ऐसे प्रभु कृष्ण भजऊ ब्रह्म त्यागी राम कृपा अपनी जड़ताही कहो कगे सुनो मन लाही जब जब राम मन तन धरही भक्त हेतु लीला बहु करही तब तब अवधपुरी में जाऊँ बाल चरित बिलोकी हर्षाऊँ जन्म महोत्सव देखियो जाऊँ बरस पाँच तह रहूँ लो भाई इष्ट देव मम बालक रामा शोभा बपुष कोटि सतकामा निष्फल बदन निहारी निहारी लो संसुफल करहूँ उर्गारी लघु बायस बपु धरी हरि संगा देखू बाल चरित बहुरंगा लरिकाही जह जह फिरनी तह तह संग उड़ाऊँ झूठनी परई अजीर मह सो उठाई करी खाऊँ एक बार अतिशय सब चरित किए रघुवीर सुमित प्रभु लीला सोई टूटित भयो शरीर बाल रूप श्री रामचंद्र जी मेरे इष्ट देव हैं जिनके शरीर में अरबों कामदेव की शोभा है। हे करुण जी अपने प्रभु का मुख देख देख कर मैं नेत्रों को सफल करता हूँ। जब जब अयोध्या पर जाता हूँ और उनकी बाल लीला देखकर हर्षित हो जाता हूँ वहाँ जाकर मैं जन्म महोत्सव देखता हूँ और भगवान की शिशु लीला में निभा कर पाँच वर्ष तक वहीं रहता हूँ। लड़कपन में वे जहाँ जा फिरते हैं वहाँ साथ साथ टूटता हूँ आंगन में उनकी जो दूषण पड़ती है वही खाकर खाता हूँ। एक बार रघुवीर जी ने सब चरित्र बहुत अधिकता से किए प्रभु की लीला का श्रवण करते हुए काव्यगुण जी का शरीर प्रेमानंद व स्फुल्लित हो गया। कहीं भुसुंड सुनो खगनायक रामचरित सेवक सुखदायक नृप मंदिर सुंदर सब भाति खंचित कनक मणि नाना जाति बरि न जाय रुचि अंगनाई जय खेल नित तारे उभाई बाल विनोद करत रघुराई विकृत अजीव जननी सुखदाई मरकत मृदु कलेवर श्यामा अंग अंग प्रति छवि बहु कामा नव राजीव अरन मृदु चरना पदज रुचिर नख शशि दुति हरना ललित अंक कुली शादिक चारी नृपुर चारी मधु रव कारी चारु पुरट मनी विचित बनाई प्रति किंकनी कल मुखर सुहाई रेखा त्रय सुंदर उधर नाभि रुचिर गंभीर उर आयत भ्राजत विविध बाल विभूषण शीर अरुण पानी नख करज मनोहर बाहु विशाल विभूषण सुंदर कंद बाल के ही दस ग्रीवा चारु चिंदु कानन श्री सीमा कल बल वचन अधर अरुणारे दुई दुई दसन विशद बरबारे ललित कपोल मनोहर नासा सकल सुखद शशि कर समभाषा नील कंज लोचन भवमोचन भाजत भाल तिलक गोरोचन विकट भ्रगति सम सर्वन सुहाये कुंचित कच में जग छवि छाये पीत झीनी जगली तन सोही किलकनि चितवनि भावति मोही रूप राशि नृप अजिर बिहारी नाचे निज प्रतिम्ब निहारी नाच निज प्रतिबिंब निहारी मोही सनकनी विविध विधि क्रीड़ा बर्णक मोही होती अति दृढ़ा विलकत मोही धन जब धामी चले उभागी तब रूप देखाओगी आवत निकट हसई प्रभु भाजत रुदन कराही जाऊं समीप गहन पर फिर फ्री की कहीं कराही मेरे निकट आने पर प्रभु हंसते हैं और भाग जाने पर रोते हैं और जब मैं उनका चरण स्पर्श करने के लिए पास आता हूँ तब वे पीछे फिर वीर कर मेरी ओर देखते हुए भाग जाते हैं। प्रातः शिशु लीला देखी भ्रम मोहि मोह कवन चरित्र कृत प्रभु चिदानंद संदो है साधारण बच्चों जैसी लीला देखकर मुझे मोह हुआ कि सच्चिदानंद जन बच्चों में कौन महत्व का चरित्र कर रहे हैं। इतना मन आनंद खगराया रघुपति प्रेरित व्यापी माया सो माया न दुखत मोहि काही आन जीव इव संसार चलाही
हे पक्षीराज, मन में इतनी शंका लाते ही श्री रघुनाथी के द्वारा प्रेरित माया मुझ पर छा गई। परंतु वह माया मैं तुम्हें दुख देने वाले हूँ, मैं ही दूसरे जीवों की जाति संसार में डालने वाली हूँ। हे नाथ, यहाँ कुछ कारण ही दूसरा है। भगवान के भान गौड़ जी उसे सावधान होकर सुनिए। एक सीतापति श्री राम जी ही अखंड ज्ञान स्वरूप है और जड़ चेतन सभी जीव माया के वश है। नाथ, यहाँ कछु कारण आना सुनो। जो सावधान हरि जाना, ज्ञान अखंड एक सीता बर माया बस जीव सब चराचर जो सबके रह ज्ञान एक रस ईश्वर जीव भेद कहूँ कछ माया बस जीव अभिमानी उसे बसे माया गुमखानी। पर बस जीव सौभद भगवंता जीव अनेक एक श्रीकंता मुधा मुधा भेद यद्यपि कृत माया बिनु हरि जाय न कोटि उपाया रामचंद्र के भजन बिनु जो चहे पद निर्माण ज्ञानवंत अपि सो नर पशु बिनु पुंछ बल ईशान बोल क्या रामचंद्र भगवान की। राकपति सोडस उही तारा गण समुदाय सकल गृह न दव लाइये बिनु रवि राति न जाई। ऐसे ही हरि बिनु भजन खगेसा मिटे न जीवन केर कलेसा हरि से कहन व्यापा विद्या प्रभु प्रेरित व्यापक ते विद्या ताते नाश न हो दास करे भेद भक्ति बाढ़ी बिन गमारे ध्रुव ते चकित राम मोहि देखा फिर से सोचनु चरित बिन जैसा तेही कौतुक कर मरु न काहू जाना अनुज न मातु पिताहू जानु पानु धाये मोहि धरना श्यामल गात अरुण कर चरना तब मैं भागी चले उड़गारी राम गहन कर बुझा पसारी जिमी जिमी दूर उड़ाही हो काशा थे बुझारी देखो निज पाशा ब्रह्म लोक लगी गये मैं चितऊ पा चुड़ात जंगुल अंगुल कर भी सब राम बुझई ही मोहितात सप्तावरण भेद करी जहाँ लगे गति मोरी गयू का प्रभु भुज निर्थी व्याकुल भयू बिहोरी मूल्य उन्नयन तरसित जब भयू पुनि चितवत कौशल पुर गयू मोहि दिनों की राम मुस्काई वे हंस तुरंत गयू मुखमाई उदर माज सुन वंड जराया देहू बहु ब्रह्मांड निकाया ते चित्र तय लोक अनेका रचना अधिक एक तेका कोटि चित्रण घोरी शाह अग्नित उड़गन रवि रजनी सा अग्नित लोकपाल जमकाला अग्नित भूधर भूमि विशाला सागर सूरी सर विपिन अपारा नाना भाति सृष्टि विस्तारा सुर मुनि सिद्ध नाग नर किन्नर चारि प्रकार जीव से चराचर जो नहीं देखा नहीं सुना जो मनु न समाही सो सब अद्भुत देखे बरनी कौनी विधि जाही एक एक ब्रह्मांड महु रहू बरस सत एक यही विधि देखत फिर मैं अंड कथा अनेक लोक लोक प्रति भिन्न विधाता विष्णु भिन्न विष्णु शिव मनु ऋषि त्राता नर गंधर्व भूत बेताला किन्नर ऋषि चर पशु खग व्याला देवदानुज गण नाना जाति सकल जीव तह आन ही भांति मही सरि सागर सर गिरा नाना सब प्रपंच तह आइय आना अंड कोश प्रति प्रति निज रूपा देखो जिस अनेक अनुपा अवध पुरी प्रति भुवन चुनारी सर जो भिन्न भिन्न नर नारी कसत कौशल्या सुनताता विविध रूप भरता दिख भराता प्रति ब्रह्मांड राम अवतारा देखो बाल विनोद अपारा भिन्न भिन्न मैं दीखी सुबु अति विचित्र हरिजान अनेक भुवन फिरेऊ प्रभु राम ने देखो आन सोई शिशुपन सोई शोभा सोई कृपाल रघुवीर भुवन भुवन देखत फिर प्रेरित मोह समीर भरवत मोहि ब्रह्मांड अनेका बीते मनो कल्प सत एक आश्रत फिरत निज आश्रम आऊँ तह पुनि रहू तो छुकाल गवाऊँ निज प्रभु जन अवध पुनि आयु निर्भर प्रेम हर की उठ धाऊँ देखेऊँ जन महोत्सव जाई जय विधि प्रथम कहाँ गए गाई राम उदय देखेऊँ जगनाना देख देखत बने न जाई दिखाना तह पुनि देखेऊँ राम सुजाना मायापति कृपाल भगवाना करम विचार बहोरी बहोरी मोह कलित व्यापति मत मोरी उभय घरी मैं सब देखा भयो भ्रमित मन मोह विशेषा देखी कृपाल विकल मोही बिहसे तब रघुवीर बिहंस तही मुख बाहिर आयो सुनु मति धीर सोई लंकाई सो मन करन लगे पुनि राम कोटि भांति समझाऊ मनु ने लई विश्राम देखी चरित्र है सो प्रभुताई समझत देह दशा विसराई धन्य प्रेम मुखाव नभाता त्राहि त्राहि आरत जंतराता प्रेम आकुल प्रभु मोहि दिलो की निज माया प्रभुता तबरो की कर सरोज प्रभु मम सिर धरऊँ दीन लाल सकल दुख रहूँ की न राम बहुरी विगति मोहा सेवक सुकल कृपा संदोहा प्रभुता प्रथम विचारी विचारी मन में होई हरस सुहारी भगत भक्त उस खेल का मरम किसी ने न जाना न छोटे भाइयों ने न माता ने पिता ने शाम शरीर लाला लथेली चरण चतवाले बाल रूपी श्री राम जी घुटने हाथों के बल मुझे पकड़ने को दौड़े और ये सब लीला श्री राम जी ने मुझे जब भ्रम से चकित देखा तब यह से और उसी का ये चरित्र है। हे सर्पों के राजा गौड़ जी तब मैं भाग चला श्री राम जी मुझे पकड़ने के लिए भुजा फहलाई मैं जैसे जैसे आकाश दूर उड़ता वैसे वैसे भाग श्री हरि की भुजा को अपने पास देखता मैं ब्रह्म लोक तक गया जब उड़ते हुए मैंने पीछे की ओर देखा तो हे तात श्री राम जी की भुजा में मुझ में केवल दो ही अंगुल का बीज था
सात आवरणों को भेज कर जहाँ तक मेरी गति थी मैं वहाँ तक गया, पर वहाँ भी प्रभु की दिशा को अपने पीछे देख मैं व्याकुल हो गया। जब मैं भयभीत हो गया था मैंने आंखें मूंद ली थी, आँखें खोल कर देखी तो अवधपुर में पहुँच गया। मुझे देखकर श्री राम जी मुस्कुराने लगे, उनके हंसते ही मैं तुरंत उनके मुख में चला गया। हे पक्षिया सुनिए, मैं उनके पेटे बहुत से ब्रह्मांडों के बहुत से समूह देखे। राहों ब्रह्मांडों में अनेक विचित्र लोग थे जिनकी रचना एक से बढ़कर एक थी। करोड़ों ब्रह्मा जी शिव जी अंगणित तारागण सूर्य चंद्रमा अंगिनत लोकपाल यम और काल अंगणित विशाल पर्वत भूमि असंख्य समुद्र नदी तालाब वन और नाना प्रकार की सृष्टि का विस्तार देखा। देवता मुनि सिद्ध नाग मनुष्य किन्नर चारों प्रकार के जड़ और जीव चेतन देखे। जो कभी न देखा न सुना था न मन में नहीं समा सकता था, हर जिसकी कल्पना भी नहीं की जा सकती थी वही सब अद्भुत सृष्टि मैंने देखी। तब उसका किस प्रकार वर्णन किया जाए, मैं एक एक ब्रह्मांड में एक एक सौ वर्ष तक रहा। इस प्रकार मैं अनेकों ब्रह्मांड देखता फिरा। प्रत्येक लोक में भिन्न भिन्न ब्रह्मा भिन्न भिन्न विष्णु शिव मनु दिक्पाल मनुष्य गंधर्व भूत बेताल किन्नर राक्षस पशु पक्षी सर्प और नाना जाति के देवता दैत्य गण थे। सभी जीव वहाँ एक दूसरे ही प्रकार के थे। अनेक पृथ्वी नदी समुद्र तालाब पर्वत सब सृष्टि वहाँ दूसरी ही दूसरी प्रकार की थी। प्रत्येक ब्रह्मांड में मैंने अपना रूप देखा, अनेकों अनुपम वस्तुएं देखी। प्रत्येक भवन में न्यारी ही अवधपुरी भिन्न ही शरीर जी भिन्न प्रकार के नर नारी थे। हे तात सुनिए, दरस जी कौशल्या जी और भरत जी आदि सभी भाई भी भिन्न भिन्न रूपों के थे। मैं प्रत्येक ब्रह्मांड में राम अवतार उनके अपार बाल लीलाएं देखता फिरता। हे हरि वाहन, मैंने सभी कुछ भिन्न भिन्न अत्यंत विचित्र देखा। मैं अनगणित ब्रह्मांडों में फिरा पर प्रभु रामचंद्र जी मैंने दूसरी तरह का नहीं देखा। सर्वत्र वही शिशुपन वही शोभा वही कृपालु श्री रघुवीर। इस प्रकार मोह रूपी पवन की प्रेरणा से मैं भुवन भुवन देखता फिरता था। अनेक ब्रह्मांड में भटकते मुझे मानो एक सौ कल्प बीत गए। फिरता फिरता मैं अपना आश्रम आया और वह कुछ काल वहाँ रहकर बिताया। फिर जब मैंने अपने प्रभु अवधपुरी जन्म अवतार सुन पाया तब प्रेम से परिपूर्ण होकर मैं हर्षपुर कुछ दौड़ा। जाकर मैंने जन्म महोत्सव देखा जिस प्रकार मैं पहले वर्णन कर चुका हूँ। श्री रामचंद्र जी के पेटे मैंने बहुत से जगत देखे जो देखते ही बनते थे वर्णन नहीं किए जा सकते। फिर वहाँ सुजान माया के स्वामी कृपालु भगवान श्री राम जी को देखा। मैं बार बार विचार करता था, मेरी बुद्धि मोर उठी कीचड़ में व्याप्त थी। यह सब मैंने दो ही घड़ी में देखा। मन में विशेष मोह होने से मैं थक गया। मुझे व्याकुल देख कर तब कृपालु रघुवीर जी हंस दिए। वे धीर बुद्धि गरुड़ जी सुनिए, उनके हंसते ही मैं मुँह से बाहर आ गया। श्री रामचंद्र जी मेरे साथ वही लड़कपन करने लगे। मैं करोड़ों प्रकार से मन को समझाता पर मैं शांति नहीं पाता था। यह चरित्र देखकर पेट के अंदर देखी हुई क्रूरता को समझ कर मैं श्री की शुद्ध गुण भूल गया। हे आर्तजनों के रक्षक रक्षा कीजिए पुकारता हुआ पृथ्वी पर गिर पड़ा। मुख से बात न निकलती थी। तदंतर प्रभु ने मुझे प्रेम विहल देखकर अपनी माया की प्रभाव को रोक लिया। प्रभु ने अपना कर कमल मेरे सिर पर रखा। दीन दयालु मेरा संपूर्ण दुख हर लिया। सेवकों को सुख देने वाले कृपा समूह श्री राम जी ने मुझे मोह से सर्वता रहित कर दिया। उनकी पहले वाली प्रभुता को विचार कर मेरे मन में बड़ा भारी हर्ष हुआ। प्रभु की भक्त वत्सलता देख कर मेरे हृदय में बहुत ही प्रेम उत्पन्न हुआ। फिर मैंने आनंद से नेत्रों में जल भरकर पुलकित होकर हाथ जोड़कर बहुत प्रकार से विनती की। मेरे प्रेम युक्त वाणी सुनकर अपने दास को दीन देख कर रमा निवास श्री राम जी सुखदायक गंभीर और कोमल वचन बोले। हे काक भुसुंडी, तू मुझे अत्यंत प्रसन्न जान। ब्रह्मांग अणिमा आदि अष्ट सिद्धियाँ दूसरी विद्या संपूर्ण सुखों की खान मोक्ष ज्ञान विवेक वैराग्य विज्ञान अनेक गुण जो जगत मुनियों के लिए भी दुर्लभ है वे सब मैं तुझे आज दूंगा। इसे संदेह नहीं, जो तेरे मन में भाव हो तो मांग ले। प्रभु के वचन सुनकर मैं बहुत ही प्रेम में भर गया। तब मन में अनुमान करके कहने लगा कि प्रभु ने सब सुखों को देने की बात कही पर यह तो सत्य है, पर अपनी भक्ति देने की बात न कही। भक्ति से रहित सब गुण वैसे ही पीछे हैं जैसे नमक के बिना बहुत प्रकार के भोज्य पदार्थ। भजन से रहित सुख किस काम के पक्षी राज, ऐसा विचार करके मैं बोला। हे प्रभु, यदि आप प्रसन्न होकर मुझे वर देते हैं तो उस पृथ्वी में रखते हैं तो हे स्वामी, मैं अपना मन भाया वर मांगता हूँ। आप उदार हैं और हृदय के भीतर भी जानने वाले हैं। आपकी जिस अविरल और विशुद्ध दल भक्ति को श्रुति और पुराण गाते हैं जिसे योगेश्वर मुनि खोजते हैं और प्रभु की कृपा से कोई विरला ही जिसे पाता है। हे भक्तों के कल्प रक्ष, हे शरणागत के हितकारी, हे कृपा सागर, हे सुखनाम श्री राम जी, दया करके मुझे अपनी नई भक्ति दीजिए।
मस्तु कहकर रघुवंश के स्वामी परम सुख देने वाले वचन बोले, हे काक, सुन, तू स्वभाव से बुद्धिमान है, ऐसा वरदान कैसे ले मांगता। तूने सब सुखों की खान मुक्ति मांग ली, जगत में तेरे समान बड़ भागी कोई नहीं। वे मुनि जो जप और योग की अग्नि से भी शरीर जलाते रहते हैं, करोड़ों यत्न करके भी जिसको जिस प्रकार भक्ति नहीं पाती, वही भक्ति तूने मांगी। तेरी चतुरता देखकर मैं रीझ गया, यह चतुरता मुझे बहुत ही अच्छी लगी। ये पक्षी, सुन, मेरी कृपा से समस्त शुभ गुण तेरे हृदय में बसेंगे। भक्ति, ज्ञान, विज्ञान, वैराग्य, योग, मेरी लीलाएं, सबके रहस्य विभाग, इन सब के भेद को तू मेरी कृपा से जान जाएगा। तुझे साधना का कष्ट नहीं होगा। माया से उत्पन्न सब भ्रम अब तुझको नहीं व्यापेंगे। मुझे अनादि अजन्म अगुण गुणों की खान ब्रह्म जानना। हे काकुन, मुझे भक्त नियंत्र प्रिय है, ऐसा विचार कर शरीर मन वचन से मेरे चरणों में अटल प्रेम करना। भक्तिहीन गुण सब सुख ऐसे लवन बिना बहु विंजन जैसे। भगतहीन सुख कवने राजा अस विचारी बोले खग राजा। जो प्रभु हो प्रसन्न वर दे मुँह पर करम कृपा अरुणु। मन भावत बरमांगे स्वामी तुम्हें उदार अंतर्जामी। अविरल भक्ति विशुद्ध तव श्रुति प्राण जो गावे, जही खोजत जोगीश कुनी प्रभु प्रसाद को पावे। भगत कल्पतरु पन्न जीत कृपा सिंधु सुख धाम, सोई निज भक्ति मोही प्रभु देहु दया करी राम। एवं मस्तु कही रघुकुल नायक बोले वचन परम सुखदायक। सुनु बायस मैं सहज सियाना काहे न मांग सी ऐसा वरदाना। सब सुखाने भगत में तय मांगी, नहीं जग को तो ही संबड़ भागी। जो मुनि कोटि जतन नहीं लही, जे जप जोग अनल तन धही। री जो देखी तोरी चतुराई, मांगे भक्ति मोही अति भाई। सुनो भियंग प्रसाद मोरे सब शुद्ध गुण दसही उर तोरे। भक्ति विज्ञान भक्ति ज्ञान विज्ञान विरागा, जोग चरित्र रहस्य विभागा। जान मैं सब ही कर वेदा, मम प्रसाद में साधन खेदा। माया संभव ब्रह्म सब अब न व्यापही तो ही, जाने ब्रह्म नादि अज अगुण गुना कर मोही। मोही भक्त प्रिय संतत अस विचार सुनुकागा, काय वचन मन मम पद करे सु अचल अनुराग। अब सुनु परम विमल मम बानी, सत्य सुगम निगमा ही बखानी। निज सिद्धांत सुनाहु तो ही, सुनो मन धरु सब तजी भजु तो ही। मम माया संभव संसारा, जीव चराचर विविध प्रकारा। मम प्रिय सब मम उपजाए, सब ते अधिक मनुज मोहि भाए। श्री राम जी का भी जिंदगी को कहते हैं, यह संसार भी माया से उत्पन्न है, इसमें अनेक प्रकार के चराचर जीव हैं, वे सब मुझे प्रिय है क्योंकि सभी मेरे ही द्वारा उत्पन्न किए हैं, किंतु मनुष्य मुझको सबसे अधिक अच्छे लगते हैं। तीनों में अधिज दिज में श्रुति धारी, तीनों में निगम परम अनुसारी। तीनों में प्रिय विरक्त पुण्ञानी, ज्ञान उतय अति प्रिय विज्ञानी। तीनी ते पुनी मोही प्रिय निज दासा, जे ही गति मोरी न दूसरी आजा। पुनी पुनी सत्य कहूँ तो ही पाही, सेवक मोही सेवक सम प्रिय को नाही। भक्ति ही निग्रंची किन कोई, सब जीव मम सब प्रिय मोही सोही। भग भक्ति वंत अति नीचे उप्राणी, मोही प्राण प्रिय असी बानी। भक्ति हीन ब्रह्मा ही क्यों ना हो, वह मुझे सब जीवों के समान प्रिय है। परंतु भक्ति मान अत्यंत नीच भी प्राणी मुझे प्राणों के समान प्रिय है, यह मेरी घोषणा है। सुचि सुशील सेवक सुमति प्रिय कहूँ काही न लाग, श्रुति प्राण कह नीति असी सावधान सुनकाग। एक पिता का विपुल कुमारा, होई पृथक गुणशील उचारा। को पंडित कोई तापस गया था, को धनवंत सुर को उदाता। को सर्वज्ञ धमरत कोई, सब पर पिता ही प्रीति सम होई। को पितु भक्त वचन मम कर्मा, सपने उजान न दूसर धर्मा। सो सुत प्रिय पितु प्राण समाना, जित भी सो सब भांति आयाना। एहि विधि जीव चराचर जेते, त्रि जग देव नर असुर समेते। अखिल विश्व यह मोर उपजाया, सब पर मोहि बराबर हिदाया। तीने मैं जो परि हरि मद माया, भुजे मोहि मन वच अरुकाया। पुरुष न पुसंग नारी वा, जीव चराचर को ही। सर्व भाव भज कपट तजी, मोहि परम प्रिय सोही। सत्य कहूँ खग तो ही सुचि, सेक मम प्राण प्रिय ऐस विचारी। भजू मोहि परि हरि आस भरोस सब, कवहूँ काल न व्यापहि तो ही। सुमरेसु भजेऊ निरंतर मोहि, प्रभु वचनामृत सुनि न गहूँ। सुनि तनु पुलकित मन अति हरता हूँ। सो सुख जाने मन अरुकाना, नहीं तरसना नहीं जाइए बखाना। प्रभु शोभा सुकुन्ना जान ही नैना, कही कि नहीं सकही तिन्हें नहीं देना। भव विधि मोहि प्रबोधि सुख देई, लगे कारण सी सुखो तुख देई। सजल नयन कछु मुख करि भूखा, चिते मातु लागी अति भूखा। देखी मातु आदर उठिदाही, कही मृदु वचन लिए उरलाई। गोद राखी कराओ पैपाना, रघुपति चरित ललित कर गाना। जेहि सुख लागि पुरारी, अशुभ वेश कृत शिव सुखद। अवध पुरी नर नारी तेहि, सुख मनु संतत मगन। सोई सुख लवले जिने, बारक सपने हुले।
जाने बिनु न होई प्रतीति, बिनु प्रतीति होई न प्रीति, प्रीति बिना नहीं भक्ति दृढ़ाई, जिनी खगपति जल कह चिकनाई, बिनु गुरु होई की ज्ञान, ज्ञान की होई विराग बिनु, गावै वेद पुराण सुखी नहीं है हरि भक्ति बिनु, को विश्राम की पावे तात सहज संतोष बिनु, जले की जल बिनु नाव, कोटि जतन पची पची मारिए, हे ता स्वाभाविक संतोष के बिना क्या कोई शांति पा सकता है, चाहे करोड़ों उपाय पच पच मारिए, फिर भी क्या कभी जल के बिना नाव चल सकती है, बिनु संतोष ने काम नसाही, काम अच्छे सुख सपने उनाही, राम भजन बिनु मिटे की कामा, थल विहीन तरु कबू की जामा, बिनु विज्ञान की समता आवई, कोई अवकाश की नब बिनु पावई, श्रद्धा बिना धर्म नहीं होई, बिनु मही गंध की पावई कोई, बिनु तप तेज की कर विस्तारा, जल बिनु रस की होई संसारा, सील की मिली बिनु विदु से उकाही, जिनी बिनु तेज ने रूप गोसाई, निज सुख बिनु मन होई की थीरा, परस की होई विहीन समीरा, कवने सिद्ध की बिनु विश्वासा, बिनु हरि भजन न भाव है नासा, बिनु विश्वास भक्ति नहीं, तेई बिनु द्रवई ने रामू, राम कृपा बिनु सपने हूँ, जी न लह विश्रामू, अस विचारी मति धीर तजी, कुतर्क संशय सकल, भजऊ राम रघुवीर, करुणा कर सुंदर सुखद, निज मति शरीर से नाथ में गाई, प्रभु प्रताप महिमा खग राही, कहो न कछु करी युगति विशेषी, यह सब मैंने जिन्हें नहीं देखी, महिमा नाम रूप गुण गाथा, सकल अमित अनंत रघुनाथा, निज निज मति सुनी हरि गुण गावही, निगम शेष सिर पार न पावही, तुम ही आदि खग मसक प्रजनता, न बुढ़ाही नहीं पावही अनंता, तिमि उत्पत्ति महिमा अवगावा, ताप कवों कहू पाव किठाया, राम काम सत कोटि सुभगतन, दुर्गा कोटि अमित अरिमर्दन, चक्र कोटि सत सरित विलासा, नभ सत कोटि अमित अवकाशा, मरुत कोटि सत विपुल बल, रवि सत कोटि प्रकाश, शशि सत कोटि सुशीतल, समन सकल भव त्रास, काल कोटि सत सरिस अति दुस्तर, दुर्ग दुरंत सुन केतु सत कोटि, समय दुराधरस भगवंत, प्रभु अगाध सत कोटि पताला, समन कोटि सत सरिस कराला, तीर्थ अमित कोटि संपावन, नाम अखिल अगपूर्ण पूर्ण सावन, हिमगिरि कोटि अचल रघुवीरा, सिंधु कोटि सत संगंभीरा, काम धेनु सत कोटि समाना, सकल काम दायक भगवाना, शारद कोटि अमित चतुराही, विधि सत कोटि सृष्टि निपुनाही, विष्णु कोटि संपालन करता, रुद्र कोटि सत सम जग सहनता, रुद्र कोटि सत सम संहरता, धनद कोटि सत सम धनवाना, माया कोटि प्रपंच निधाना, भार धरण सत कोटि अहिंसा, निर्वधि निरुपम भव प्रभु जगदीशा, निरुपम न उपजा आन राम, समान राम निगम कहे, जिनि कोटि सत खगोत सम रवि कह तति लघुताल हे, एहि भाति निज निज मति विलास मुनि सहरहि बखा नहीं, प्रभु भाव गाह कति कृपाल स प्रेम सुनि सुख मानहि, रामो अमित गुण सागर था कि पावे कोही, संतन कैसन किछु सुनेहु तुम्हारी सुनाहु सोई, राम जी अपार गुणों के समुद्र है, क्या उनकी कोई था पा सकता है, संतों से मैंने जैसा कुछ सुना था वही आपको सुनाया, भाव भस्य भगवान सुख निदान करुणा भवन, तजी ममता मदिमान भजिए सदा सीता रवन, सुनी बसुंदी के वचन सुनाए, हर्षित खगपति पंख फुलाए, नैन नीर मन अति हर्षाना, श्री रघुपति प्रताप पुराना, पाचिल मोह समझी पछताना, ब्रह्म अनादि मनुष्य परिमाना, पुनि पुनि काग चरण सिरनावा, जानी राम सम प्रेम बढ़ावा, गुरु बिनु भाव निधि तरई न कोई, जो ग्रंथि शंकर सम होई, संत सर्व ग्रसिन मोहिता था, दुखद लरही सुतर्क बहु बड़ा था, तब स्वरूप गरुड़ सर्वनायक, मोहि ज्ञाऊ जन सुखदायक, तो प्रसाद में मोह नसाना, राम रहस्य अनुपम जाना, ताही प्रसंसी विविध विधि, शीश नवाई कर जोरी, वचन विनित व प्रेम मृदु, बोलन गरुड़ बहुरी, प्रभु अपने अविवेक ते बुझो स्वामी तो ही, कृपा सिंधु सागर कहूँ ज्ञान दास निज मोही, तुम्हें सर्वज्ञ तज्ञ तम पारा, सुमति सुशील सरल आचारा, ज्ञान विहित ज्ञान निवासा, रघु नायक के तुम प्रियदासा, कारण कवन दे ये पाई, तात सकल मोही कहूँ बुझाई, राम चरित्र सुंदर स्वामी, पायो कहाँ कहूँ न भगामी, ना छुना मैं अस सी उपाही, ना पर ले हूँ ना सब नाही, अग जग जीव नाग नर देखा, ना तो सकुल जगु काल कलेवा, अंड कथा अमित लयकारी, काल सुधा दूर दूर थी क्रम भारी, अंड कथा अमित लयकारी, काल सुधा दूर थी क्रम भारी, तुम्हें न व्याप्त काल अति कराल, कारान कारण कवन मोहि सो कहूँ कृपाल, ज्ञान प्रभाव की जोग बल, प्रभु तवाश्रम आए मोर, मोह ब्रह्म भाग, कारण कौन सो नाथ सब कहूँ सहित अनुराग,
गरुड़ गिरा सुनी हरसिंह कागा बोले उमा परम अनुरागा धन्य धन्य तव मति उर्गाही प्रसन्न तुम्हारी मोही अति प्यारी। सुनी तव प्रसन्न सप्रेम सुहाई जन्म बहुत जन्म के सुधी मोही आई सब निज कथा कहूँ मैं गाही ता सुनऊ सा धर्म निलाई जब तब मख समम व्रत नाना वृत विवेक जो विज्ञाना सब कर फल रघुपति पद प्रेमा तेहि बिनु कहूँ न पावई खेमा यही के नाम भक्ति में पाही ताते मोही ममता अधिकारी गई के कछु निज स्वार्थ होई गई पे ममता कर सब कोई तम नगरी अति नीति श्रुति संपत सज्जन कहीं अति नीत सहू चल प्रीति करिए जान निज परम ही पाठ कीर्ते होई कहीं ते पातंबर रुचि रीति में पाले सब कोई परम अपावन प्राण सम स्वार्थ सांस जीव कहूँ यहाँ मन क्रम चन राम पद नेहा सोई पावन सोई सुभग शरीरा जो तनु पाई भजिए रघुवीरा राम मुख लही विधि समदेही कवि कोविंद पठन तहि तेहि राम भक्ति एहि तन उजानु ताते मोहि परम प्रिय स्वामी तजउ न तन निज इच्छा मरना तन बिनु वेद भजन नहीं बरना प्रथम मोह मोहि बहुत बिगवा राम विमुख सुख प्रभु न सोवा नाना जन्म कर पुनि नाना किए जोग जप तप मखदाना कवन जोनि जन्मेहु जय नाही मैं सजे भ्रमित भ्रमि जग माही देखियो करी सब करम गोसाई सुखी न भयो अभय किनाई सुधी मोही नाथ जन्म बहुकेरी शिव प्रसाद मति मोह न घेरी प्रथम जन्म के चरित अब कहूँ सुनऊ कि गुरेश सुनी प्रभु पद अरति उपजे जाते मिटे कलेश हे पक्षीरा सुनी मैं अपने जन्म के प्रथम चरित वो कहता हूँ जिसे सुनकर प्रभु के चरणों में प्रेम प्रीति उत्पन्न होती है जिसे सब कलेश मिट जाते हैं। पूर्व कल्प प्रभु जुग कली जुग मल मूल नर अरुणार्य धर्म रत सकल निगम प्रतिकूल तेहि कल जुग कौशल पुर जाई जन्म भयो शूद्र तनु पाही शिव सेवक मन क्रम अरुबानी आन सेव निंदक अभिमानी हे प्रभु पूर्व के कल्प में पापों का मूल युग कलयुग था जिसमें पुरुष और स्त्री सभी धर्म परायण और वेद के विरोधी थे उस कलयुग में मैं उदयपुरी में जाकर शूद्र का शरीर पाकर जन्मा मैं मन वचन और कर्म से शिव जी का सेवक और दूसरे देवताओं की निंदा करने वाला अभिमानी था धन मद मत परम वचाला उग्र बुद्धि उदम विशाला जितनी रहे रघुपति रजधानी जितनी न कछु महिमा तब जानी अब जाना मैं अवध प्रभावा निक मागम पुराण सुगावा कब ने जन्म अवध बस जोई राम परायण सो परि सोई अवध प्रभाव जान जब प्राणी जब उर बसई रामू धनु पानी सो कलिकाल कठिन उर्गारी पाप परायण सब नर नारी कली मलगर से धर्म सब लुप्त भये सद ग्रंथ दम निज मति करी कल्पी करी प्रगट के बहुपंथ भय लोक समो बस लोक ग्रसे शुभ क्रम सुनु हरिजान ज्ञान निधि कहूँ कछुक कलि धर्म वरण धर्म नहीं आश्रमचारी श्रुति विरोध रत सब नर नारी द्विज श्रुति सेवक भूप प्रजासन को नहीं मान निगम अनुशासन मार्ग सोई जा कहूँ जोई भावा पंडित सोई जो गाल बजावा मिठा रम दम रत जोई ता कहूँ संत कहीं सब को ही सोई स्यान जो पर धनहारी जो कर दम सो बड़ आचारी जो कर झूठ मस्खरी जाना कल युग सोई गुणवंत बखाना निराचर जो श्रुति पथ त्यागी कल जुग सोई ज्ञान जो विरागी जाके नखर जता विशाला सोई तापस प्रसिद्ध कलिकाला अशुभ देश भूषण धरे बच्छा बच जे खाई तेई जोगी तेई सिद्ध नर पूज्य ते कल जुग माही जे अपकारी चार तिन कर गौरव मान्य ते जाने बिनु न होई प्रतीति बिनु प्रतीति होई न प्रीति प्रीति बिना नहीं भक्ति दृढ़ाई बिनु खगपति जल कह चुकनाई बिनु गुरु होई की ज्ञान ज्ञान की होई विराग बिनु गावई वेद पुराण चुकी नहीं हरि भक्ति बिनु को विश्राम की पावे तात सहज संतोष बिनी जले की जल बिनु नाव कोटि जतन पची पची मारियो हे तात स्वाभाविक संतोष के बिना क्या कोई शांति पा जा सकता है चाहे करोड़ों उपाय पच पच मारिए फिर भी क्या कभी जल के बिना नाव चल सकती है बिनु संतोष ने काम नसाई काम अच्छे से छपने उनाई राम भजन बिनु मिटई की कामा थल बिहुन तरु कबू की जामा बिनु विज्ञान की समता आवई कोई अवकाश के नब बिनु पावई श्रद्धा बिना धर्म नहीं होई बिनु मही गंध की पावई कोई बिनु तप तेज की कर विस्तारा जल बिनु रस की होई संसारा सिर की मिली बिनु विदु से काही बिनु बिनु तेज ने रूप बसाई निज सुख बिनु मन होई की खीरा परस की होई बिहिन समीरा कवने सिद्ध की बिनु विश्वासा बिनु हरि भजन ने भाव है नासा बिनु विश्वास भक्ति नहीं कही बिनु द्रवी ने रामू राम कृपा बिनु सुख नहीं दीन है विश्राम अस विचारी मति धीर तजी कुतर्क संचय सकल भजौ राम रघुवीर करना कर सुंदर सुखद निज मति शरीर सुनाथ में गाय तनु प्रताप महिमा खग राई कहो न कछु करी जुगति विशेषी यह सब मैं निज ने नहीं देखी
महिमा नाम रूप गुण गाता सकल अमित अनंत रघुनाथा निज निज मति सुनि हरि गुण गावहु निगम शेष सुर पार न पावहु। तुम ही आदि तक मशक पर्यंता न बुढ़ाही नहीं पावहि अनंता तीन रघुपति महिमा अवधावता कवहु कहु पाव पिठाया राम काम कुत कोटि सुभग तन दुर्गा कोटि अमित अरिमर्दन चक्र कोटि सतसरिस विलासा नभ सतकोटि अमित अवकाशा भरत कोटि सद विपुल बल रवि सत कोटि प्रकाश शशि सत कोटि शशि तल समन सकल भव त्रास काल कोटि सत सरस अति दुष्कर दुर्ग दुरन तुम के सत कोटि समय दुरा धरस भगवन प्रभु अगाध सत कोटि पताला सुमन कोटि सत सरस कराला तीर खनिक कोटि संपावन नाम अखिल अगपूर्ण पूर्ण सावन गुण गिर कोटि अचल रघुवीरा सिंह कोटि सत संग गंभीरा काम धेनु सत कोटि समाना सकल काम दायक भगवाना शारद कोटि अमित चतुराही विधि सत कोटि ज्वलती निपुनाही विष्णु कोटि संपालन करता रुद्र कोटि सत सम जग सहनता रुद्र कोटि सत सम संहरता धनद कोटि सत सम धनवाना माया कोटि प्रपंच निधाना भार धरण सत कोटि अहिंसा निर्वधि निरुपम भव प्रभु जगदीशा निरुपम न उपजा आन राम समान राम निगम कहे जिनि कोटि सुर खगोत सम रवि कह तति लघुताल है इन भांति निज निज मति विलास मुनि समय बखा नहीं प्रभु भाव गा कति कृपाल स प्रेम सुनि सुख मैं नहीं राम अमित गुण सागर था कि पावे कोही संतन कह सही पिछु सुनेहु तुम्हारी सुनाई सोई राम जी अपार गुणों के समुद्र है क्या उनको कोई खा पा सकता है संतों से मैंने जैसा कुछ सुना था वही आपको सुनाया भाव भस्य भगवान सुख निदान करुणा भवन तजी ममता मदिमान भजिए सदा सीतारमन सुनी बसुंदी के वचन सुनाए हसी खटपति पंख फुलाए नैन नीर मन अति हरसाना श्री रघुपति प्रताप रहना फासिल मौसम भी पछताना ब्रह्म अनादि मनुष्य परिमाना पुनि बनिकाल चरण सुरिमाना जानी राम संग प्रेम बढ़ावा गुरु बिनु भाव निधि तरह न कोई जो ग्रंथि संकर सम होई संत सर्व गुण मुहिता था दुखद चल रही सुखद बहु बड़ा था तब स्वरूप गरुड़ सर्वनायक मोहि ज्ञाहु जन सुखदायक तो प्रसाद में मोह नचाना राम रहस्य अनुपम जाना ताही प्रसंति विविध विधि शीत नवाई कर जोरी वचन विनित प्रेम विधि बोले गरुड़ बहुरी प्रभु अपने अविवेक ते बुझो स्वामी तो ही कृपा सिंधु सागर कहूँ ज्ञान दास निज मोही तुम्हें सर्वज्ञ तज्ञ तम पारा सुमति सुशील सरल आचारा ज्ञान हित ज्ञान निराचा रघु नायक के तुम प्रदाता कारण कवन दे ये पाई ता सकल मोही कहूँ बुझाई राम चरित्र सुंदर स्वामी पायो कहाँ कहूँ न बुझानू नाग सुना मैं ऐसी सी उपाही माँ पर लेनी नाग सब नाही अग जग जीव नाग नर देखा नाथ सकुन जग काल कलेवा अंड कथा अमित लयकारी काल सुधा दूर दूर की क्रम भारी अंड कथा अमित लयकारी काल सुधा दूर की क्रम भारी तुम्हें न व्याप्त काल अति कराल कारण कारण कवन मोहि सो कहूँ कृपाल ज्ञान प्रभाव की जोग बल प्रभु तवाश्रम आए मोर मोह ब्रह्म भाग कारण कवन सो नाथ सब कहूँ सहित अनुराग गरुड़ गिरा सुनि हर सेहु कागा बोले उमा परम अनुरागा धन्य धन्य तव मति उर्गाही प्रसन्न तुम्हारी मोहि अति प्यारी सुनि तव प्रसन्न सप्रेम सुहाई जन्म बहुत जन्म के सुधि मोहि आई सब निज कथा कहूँ न गाही ता सुनो सा धर्म निलाई जब तब मक्तम दम व्रत नाना वृत विवेक जो विज्ञाना सब कर फल रघुपति पद प्रेमा तेहि बिनु कहूँ न पावई खेमा यही त नाम भक्ति में पाही ताते मोहि ममता अधिकाही गेहूँ के कछु निज स्वार्थ होई गेहूँ पर ममता कर सब कोई तन नगरी अति नीति श्रुति संपत सज्जन कहीं अति नीत सहू तन प्रीति करिए जान निज परम ही पाठ कीर्ते होई कहीं के पाटम्बर ऋषि ऋषि पाले सब कोई परम अपावन ज्ञान समय स्वार्थ सांस जीव कहूँ यहाँ मन क्रम तनु राम पद निहा कोई पावन कोई सुभग शरीरा दो तनु पाई भजिए रघुवीरा राम मुख लहिदी समय देही कवि कोविंद पचन कही तेही राम भक्ति एही तन उजानु ताते मोहि परम प्रिय स्वामी तजई न तन इच्छा मरना तन बिनु वेद भजन नहीं बरना प्रथम मोह मोहि बहुत बिगवा राम विमुख सुख कबहु न सोवा नाना जनम कर पुनि नाना किए जोग गत तप मखदाना कवन जोनि जन मेरी जय नाही मैं सजई गणित धनु जगमाही देखियो करी सब करम गोसाई सुखी न भयो अभय तिनाई सुधि मोहि नाथ जन्म बहुतेरी सो प्रसाद मति मोह न घेरी
प्रथम जन्म के चरित्र अब कहाँ सुनाऊं तुझेस सुनी प्रभु पद अरति उपदेश जाते मिटे कलेश। हे पक्षिरासिनी मैं अपने जन्म के प्रथम चरित्र को कहता हूँ जिसे सुनकर प्रभु के चरणों में प्रेम प्रतीत होती है जिसे सब लिख जाते हैं। पूर्व कल्प प्रभु युग कलि युग मल मूल नर अरुणार्य धर्म रत सकल निगम प्रतिकूल यही कलि कौशल पूजा जन्म भय शुद्र तनुपानी से वक्त मन क्रम अनुमानी आन से मुंडक अभिमानी। हे प्रभु पूर्व के कल्प में पापों का मूल युग कलयुग था जिसमें पुरुष और स्त्री सभी अधर्म परायण वेद के विरोधी थे। उस कलयुग में अयोध्यापुर में जाकर शुद्र का शरीर पाकर जन्मा मैं मन वचन और क्रम से शिव जी का सेवक और दूसरे देवताओं की निंदा करने वाला अभिमानी था। धन मधमत परम वचाला उग्र बुद्धि विदम्भ विशाला जितनी रहे रघुपति रजधानी तत्ती नकसु महिमा तब जानी अब ना अब जाना मैं अवध प्रभावा अनेक मागम पुराण सुगावा कब ने जन्म अवध बस जोई राम परायण सो परि सोई अवध प्रभाव जान जब प्राणी जब उर्वसई रामु धन पानी सो कलि काल कठिन उर्वारी पाप परायण सब नरनारी कलि मलगर से धर्म सब लुप्त भय सद ग्रंथ दम ने निजमति करी कल्पी करी प्रगट किए बहुपंथ भय लोक समो बस लोक ग्रसे शुभ क्रम सुनु हरिजान जान निधि कहूँ कसुक कलि धर्म वरण धर्म नहीं आश्रमचारी श्रुति विरोध रत सब नर नारी दिव्य स्मृति से वक्त भूप प्रजासन कौ मेहमान निगम अनुशासन मार्ग सोई जा कहूँ भोई मार्ग सोई जा कहूँ जोई भावा पंडित सोई जो गाल बजावा मिथ्या रम दम रत जोई का कहूँ संत कहीं सब कोई सोई श्यान जो कर धनहारी जो कर धन सोबर आचारी जो कर भूत मस्खरी जाना कल युग सोई गुणवंत बखाना निराचर जो श्रुति पथ त्यागी कल युग सोई ज्ञान जो विरागी जाके न खरी जता विशाला सोई तापस प्रसिद्ध कलिशाला अशुभ देश भूषण धरे बच्छा बच जे खाई तेई योगी तेई सिद्ध नर पूज्य ते कल युग माही जे अपकारी चार तिन्ह कर गौरव मान्य तेई मन कर वचन लवार तेई वक्ता कल काल महु नारी विवश न कर सकल गोसाई नाते नत मर कटती नाही शुद्ध द्विजन उपदेश जाना मेली जनेऊ नहीं सुजाना सब नर काम लोग रत क्रोधी देव वित्त श्रुति संत विरोधी गुरु मंदिर सुंदर पति त्यागी भजई नारी सत्रु सभागी सो भागिनी विभूषण हीना वीरवंत के श्रृंगार नहीना गुरु विश्वधीर अंत काले का एक नहीं देखा हरसी हरे शिष्य दल शोक लहरी सो गुण घोर नरक मोह परही मात पिता बालक नहीं बोलावे उधर भरे सोई धर्म सिखावे स्वागन इच्छा तो अभिषेक से रहित होती है विधवाओं के नित्य ने श्रृंगार होते हैं शिष्य गुरु गहरे अंधे का हिसाब होता है एक शिष्य गुरु के उपदेश को सुनता नहीं एक गुरु को देखता नहीं जो गुरु शिष्य का धन हरण करता है तो शोक नहीं हटता है वह घोर नरक में पड़ता है माता पिता बालकों को बुलाकर वही धर्म सिखाते हैं जिसके पेट भरे स्त्री पुरुष ब्रह्म ज्ञान के सिवा दूसरा कोई बात नहीं करते थे पर वे लोग बल के कोड़ियों के लिए ब्राह्मण और गुरु की हत्या तो कर डालते हैं। शूद्र ब्राह्मण से विवाद करते हैं कि हम क्या तुमसे कम है जो ब्रह्मा को जानता है वही श्रेष्ठ ब्राह्मण है ऐसा कहकर वे उन्हें दास करा के दिखाते हैं। ब्रह्म ज्ञान भी निमारी नर कहीं न दूसरी बात कोड़ी लागी लोग बस करी विश्व गुरु घात बादल शूद्र भजन में तन हम तुम्हें के कछु घाटी जाने ब्रह्म जब इतर वर आंख दिखा वही दाती पर त्रैलम पट कपट श्याने मोहि जो ममता लगता ने तेरी अवेदवादी ज्ञानी नर देखा मचरित कल युग कर आप गए अरुचि नौ घाली जो कहूँ तो तुम्हारे के प्रतिपाल ही कल्प कल्प भरी एक एक नर का पढ़े जो दूसरे मृति कर कर का जय बरनाय धम केली कुमारा सब पथ किरात कोल कलवारा नारी मुई गृह संपत्ति नाची मुड़ई मुड़ाई हो सन्यासी तेरी प्रण चलो आप पूजा वही उभय लोक निज हाथ नशा वही मित्र निरक्ष लो लो कामी मूल चराचर सत्य दशमी मानी शुद्र करही जप तप रतनाना बैठ बरासन कहीं पुराना सब नर कल्प कही अचारा जाई मैं बरनी अनीति अपारा भय बरन शंकर कली भिन्न से तू सब लोग करही पाप पावही दुख भय निज शोक नियोग श्रुति सम्मत हरि भक्ति पथ संचित ग्रंथि विवेक तेही न चलही नरमो बस कल्पहि पंथ अनेक बहु धाम सवारी धाम जति विचारी रही गृति तत्सी धनवंतर दरिद्र गही कली कौतुक सात में जात कही कुलवंती निकार ही नारी सती जय आनई तेरी निवेरी गति सुत मानई मात पिता तबलो अबला अबला नंदिक नहीं जबलो
ससुर आरी प्यारी लागी जगते रिपु रूप कुटुंब भाई जगते न तो पाप परायण धर्म नहीं करी दंड विलंब कर जानी कही धनवंत मलिन धनवंत कुलीन मलिन अति दृढ़ सिन्हे जने उघार तति रहीमान पुराण में वेद ही जो हरि सेवक संत सही कली को कवि ग्रंथ उदार दुनी न दुनी गुण दूषक बात न कोपि दुनी कली बार ही बार दुकाल परे बिनु अन्न दिखी सब लोग मरे सुनु कवे कलि कपट हट दम्ब देख पाव संड मन मोह महाराधि मद व्यापी रहे ब्रह्मंड तामस धर्म करे नर जप तप व्रत मखदान देव न दर्शय धर्म बै न जा महिधान अबला कच भूषण धरी धा धन हिन दुखी ममता बहुधा सुख चैसी मूड न धर्मरता मति थोरी कठोरी न कोमलता नर पीड़ित रोग न भोग कही अभिमान विरोध अन अकार नहीं लघु जीवन चंदती पंच दशा कल्पांत में नाग मान ऊषा कलिकाल बिहाल किए मन जान मानक क्यों अनुजात अनुजान नहीं तोष विचार न की चलता सब जाति कुजाति भय ममता ईर्षा परिषा क्षर लोलता भरी पूरी रही समता विविता सब लोग वियोग विषो कहे वर्णाश्रम धम आचार गए दमदान दमदान दया नहीं जान कही जड़ता प्रवंच नाति घनी तनुपोषक नारी नरा सगरे पर निंदक जे जगमोग गरे सिंह बिलगारी काल कलिमल अगुण अगार गुणौ बहुत कलयुग कर विनु प्रयास निसार प्रति युग त्रेता द्वापर पूजा मखर जोग जोगति सोई सो कलि हरि नाम ते पावन लोग प्रति युग सब जोगी विज्ञानी करि हरि ध्यान त्रही भव प्राणी त्रेता विन यज्ञ नर करही प्रभु शर्मर के कर्म भव करही द्वापर करी रघुपति पर पूजा नर भव के कहीं उपाय न दूजा कलयुग केवल हरि गुरु न हम गावत में पावई भव था हम जोग न यज्ञ न जाना एक आधार राम गुण गाना सब भरत कजी सो भज राम प्रेम समीर गावे गुण गाने सोई भव पर कछु सुन से नाही राम नाम प्रताप पर गत कली मानी कली कर एक पुनित प्रतापा मानस कुंजय होई नहीं पापा कलयुग समझुग आने नहीं जो नर कर विश्वास गाई राम कुंदन विमल भव कर भी नहीं प्रयास यदि मनुष्य विश्वास करे तो कलयुग के समान दूसरा कोई युग नहीं है क्योंकि इस युग में श्री राम जी के निर्मल समूह को गा गा कर मनुष्य बिना परिश्रम के ही संसार उसी समुद्र से तर जाता है प्रगतचारी पद धर्म के कलि महु एक प्रधान जन के निविध दीने दान करे कल्याण जुग धर्म हो सब तेरे हर दयाम माया के तेरे शुद्ध सत्र समता विज्ञाना कृत प्रभाव प्रसन्न मन जाना सत्र बहुत रज कछु रति कर्मा सब विधि सुख त्रेता कर धर्मा बहु रज स्वल्प सत्र कछु तामस जा पर धर्म हरस भय मानस तामस बहुत रज गुण थोरा कले प्रभाव विरोध चहोरा बुद्ध जुग धर्म जानी मन मानी तजी अधर्म रति धर्म करानी काल धर्म नहीं व्यापन ताही रघुपति ग्रंथ सूची अति जाही नट कृत विकट कपट खगराया नट से कई न व्यापन माया हरि माया कृत दोष कुल बिनु हरि भजन न जाही बजे राम तजि काम सब अर्थ विचार ही मन माही के ही कलि काल वर्ष बहु बसे अवध जिह देश करे दुकाल विपति बस कर न गए देश गए जैनी सुनु सुन गारी दीन वलिंद रुद्र दुखारी गए काल कछु सब कपाही कह तुम करो शंभु के कहीं भी प्रेग वैदिक की पूजा करे सदा तेहि काजु न दूजा परम साधु पर मारक बिंदक शंभु उपासन नहीं हरि निंदक तेहि सेहु कपट समेता दिज दयाल अति नीति निकेता बाह की नंद देखी मुनि साई मित्र सधावा पुत्र की नानी शंभु मंत्र मोहि दिज बर दीना सब उपदेश युद्ध विधि कीना जपऊ मंत्र से मंदिर जाय हृदय दंड अनुमति अधिकारी मैं खलमल संकुल मति नीच जाति बस मोह हर जर विधि देखे जन करो विष्णु कर द्रो गुरु नित मोहि प्रबोध दुखित देखी आचरण मम मोहि उपजय अति क्रोध दम दिहि नीति की धामहि एक बार गुरु नीर बुलाहि मोहि नीति बहु भांति सिखाए से सेवा कर खल सुख सोहि अग्र भक्ति राम को दहु राम भजई ताकी धाता नर पावन के केतिक बाता जासी किरण अभिषु बने रागी ताकी घोर सुख कहते भागी हर हर कहूँ हरि सेवक गुर कहूँ सुनी खगनाथ हृदय मम संदेहु अवध जाति में विद्या पाए अधम जाति में विद्या पाए भयं जथा अहि दूत पियाए माने कुटिल कुछ भाग्य पुजाति गुर कर द्रोह करो दुनियाति अति दयाल गुर स्वर्ग न सोदा पुनि सुनि मोहि सिखावे सुबोधा दिल्ली पे नीच बड़ाई पावा सो पथनी हटी राही नसावा धूम नर सम्मस निभाई तो ही बुझाओ घन पदवी पाही रज रजमग परी निरादर रही सब कर पद प्रहार नित कही
मरु सुडावे प्रथम तेहि धरई पुनि रपनयन कृत नहि करई सुनो सरस्वती सुतंग प्रसंगा बुध नहि कही अधम कर संगा कवि गोविंद गावने सुनीति खल सन कल्याण भल नहि प्रीति उदासीन नित रही गसाई खल परिधि स्वान किनाई न खल हरद कपट कुटिलाई गुरु हित कही न मोहि सुहाई एक बार हर मंदिर जपत रहो शिव नाम गुर आए हो अभिमान ते उठी नहीं की न प्रणाम सो दयाल नहीं के हूँ कछु उर मैं रोष है लवलेश अति अग गुर अपमानता सही नहीं सके महेश मंदिर माजहि नव बानी रे हथ भाग्य अज्ञा भिवानी यदि तव गुरु के क्रोधा अति कृपाल की सम्यक बोधा तब की साथ सक देहु तो ही निधि विरोध सो हाई न मोहि जो नहीं बंद करो फल तोरा भ्रष्ट होई सुति मार्ग मोरा जय सतगुरु सर ईसा कही रो रो नरक को ते दुख पर ही तुझ विदोन सुनी धरे शरीरा ऐसी जनम भू पावन तीरा बैठ रही थी योगिगर पापी सर्प हुई खल मल अस्मति आती महावीतक को तर मोह जानी रहो अधमादम अधगति पाई हा हा कार सुने गुरु दारुण सुनी की उपासाप कंपित मोहि दिलो की अति उर उपजा परिताप करी धन्य प्रेम दिज शिव सन्मुख कर जोरी बिना करत गदगद सोर सुनी घोर गति मोरी नमामि शनिशान निर्वाण रूपम विभुमं व्यापकं ब्रह्मवेद स्वरूपम निजम निर्गुणं निर्विकल्पं निरीहं चिराकाशमाकाशवाचं यदेहं निराकारमोङ्कारमूलं तुरीयं या ज्ञाने गोदीपमीयं निरीहम् करालं महाकाल कालं कृपालं गुणागारे संसार पारं रसोहं सुसाराद्रि शंकासु घोरं गंभीरं मनोभूत कोटि प्रभाशीर शरीरं कपूर्णं मोलि कलोलोलिनि चारु गंगा लसद्धावालिन्दु पंखे भुजंगा चलत कुंडलं भूषीनेत्रं विशालं प्रसन्नाननं नीलकंठं दयालं मृगारीशिरचर्मांबरं मुण्डमालं प्रियमं शंकरं सर्वनाथं भजामि प्रचंडं प्रकाष्ठं प्रगल्भं परेशं अखंडं अजानं भानुकोटिप्रकाशं त्रयशूलनिर्मूलनं शूलपाणिं भजेहं भवानीपतिवं भावगम्यं कालातीतकल्याणकल्पान्तहारी सदा सज्जनतानन्ददाता पुरारी चिदानन्दसन्दोह महापहारी प्रसीद प्रसीद प्रभो मन मन्मथहारि नयावद उमानाथ पदारविन्दं भजन्ति लोके परे वानराणं न तावत् सुखं शान्तिं सन्तापनाशं प्रसीदं प्रभो सर्वभूताधिवासं न जानामि योगं जपं नैव पूजं न तोऽहं सदा सर्वदा शम्भुतुभ्यं जरा जन्म दुःखो को गतात् पेमानं प्रभो पाहि आपन्न मामि शम्भोः रुद्राष्टकमिदं प्रोक्तं मित्रेण हरे तोषये ये पठन्ति नरा भक्त्या तेषां शम्भूपतीदित सुनिनि सुनिनन्ति सर्वज्ञ शिवदेशी विप्रनुराग पुनि मन्दिर नव बानि दयि दिगर्वरूमा जो प्रसन्न प्रभु स्मो पर दान नीत पर नेहु निज पद भक्ति देहि प्रभु पुनि दूसर वर मैं रेहु तव माया बल जीव जड़ संत फिरहि गुलाम तेहि पर क्रोध न करिय प्रभु कृपा सिंधु भगवान शंकर दीन दयाल अब यहीं पर हो कृपाल साप अनुग्रह हो गयी नाथ थोर काल यहीं कर हो परम कल्याण आश हो करूँ अब कृपा निदान आवे शिवरासनी पर ही पुसानी ए मृत्यु भई न भवानी यद्य कि नही दारुण पाप आ गया तुम दीन कोप करी साप आ गया कि तुम्हारी साधुता दे की करी हूँ यहीं पर कृपा विजय की समासी जय कर उपकारी दे ते दिज मोहि प्रिय जथा करारी मोह श्राप दिज व्यर्थ न जाय इसी जन्म सहस अवश्य पाही जन्म तमरत दूसरे दुख हो ही यही स्वर्पत नहीं आपन को ही कब ने जन्म मिटे न ज्ञान आस नहीं शूद्र वचन प्रमा नारक पति पुरी जन्म तय भय हो पुनि निर्मम से राम निदय हो पुनि प्रभाव अनुग्रह मोरे राम भक्ति उपजन उत्तोरे सुनु मम वचन सत्य अब भाई हरि तोषण व्रत दिज दिशे काई अब जनि करी विप्र मानी जाने संत असंत अपमाना
इंद्र पुलिस मंसूल विशाला काल गंधारी चक्र कराला जो इन कर मारा न रही नहीं मित्र दो पावक सो पर गई आसी देख रा क्यों मन माही तुम्हें कह जग दुर्लभ के सुनाही और एक आसी सा मोरी ऐ प्री ऐ प्रति हत गति होई तोरी सुनी सी वचन हर सी वो ये वस्तु तिहाही मोहित वो दी गए ग्रह शंभु चरण उर राखी प्रेरित काल बिंदी गिरी जाय नु मैं ब्याल कोई प्रयास दिन सो तनु तजे गए बचकाल जोई तनु धरे हूँ तजहु पुनि अन्यास से हर जान जिमिनु तर पट पर ही नरे पर हरी पुराण शिवरा की श्रुति निधि अरुमन ही पावा कलेश ए विधि धरे विधि तनु जान न गए खगेश त्रि जगदेव नर जोई तनु धरहु जह तह तह राम भजन अनुसरहु एक सुन मई विसर न पाहु दूर कर को मन सिर सुभाउ श्रम देह दिजि कह मैं पाही सुन दुर्लभ पुराण मुति गाही खेलहु तहु बालक न लीला करहु सकल रघुनाय कलीला रोड भय मोहि पिता पठावा समझो सुनो गुणो निभावा मंत्र सकल बासना भागी केवल राम चरण में लागी कहु कदे सुस्कवन भागी सरी जो सुधार नहीं त्यागी प्रेम मगन मोहि कछु सुहाही हारो पिता पढ़ाई पढ़ाई भय काल बस जब पितु माता मैं बन गयु भजन जंत्राता जह जय विपिन मुनीश्वर पाहे हूँ आश्रम जाई जाई श्री नाई पूजो ति नहीं राम गुण गाहा कहीं न सुनो हर सिर खगनाया सुनो तिर हरि गुण अनुवादा आ ब्याह गति जम्बू प्रसादा छुटि त्रिविध ईशना गाडी एक लालसा उर अति वाडी राम चरण बारिज जब देखा तब निज जन्म सुफल करी ले को जे ही पूछो कोई मुनियस कहीं ईश्वर सर्व भूत में अही निर्गुण मत नहीं मोहि सुहाई सगुण ब्रह्म रति उर अति काही गुरु के वचन स्मृति करी राम चरण मनु लाग रघुपति जस गावत फिर चल चन्नव अनुराग मेरु सी करबट छाया मुनि लोमस आसी देखे चरण श्री नायऊ वचन के हूँ अति दी सुनि मम वचन विनित मृदु मुनि कृपाल खगराज मोहि सादर पूछत भये दिजायु किल काज तब मैं कहाँ कृपा निधि तुम सर्वज्ञ सुजान सगुण ब्रह्म अवर अवराधन मोहि कहाँ हूँ भगवान तब मुनि रघुपति गुणगाथा गहे कछु सादर खगनाता ब्रह्म ज्ञान रत पुनि विज्ञानी मोहि परम अधिकारी जानी लागे करण ब्रह्म उपदेश आज अदत गुण देश अकल अमी नाम अरूप अनुभव गम्य अखंड अनुपामन गोतित अमल अविनाशी निर्विकार निर्विधि सुखरासी सो ते तो ही तो ही निभेदा बाई ही जी इव गावही वेदा विविध भाति मोहि सुनि समझावा निर्गुण मत मम हरत न आवा पुनि म कहूँ नाही पति सीता सगुण उपासन कहूँ मुनीषा राम भक्ति जल मम मन की ना कि बिलगाई मुनि परवीना सो उपदेश कहूँ करी दाया निज नैनी देखो रघुराया भरी लोचर विलोकी अवदेशा तब सुने निर्गुण उपदेशा मुनि पुनि कहीं हरि कथा अनुपा खंडे शगुन मत अगुण निरूपा तो मैं निर्गुण मत कर दूरी शगुन निरूपहु करी हट बूरी उत्तर पट उत्तर मैं कीना मुनि तन भरे क्रोध के जीना सुनि गुरु बहुत अवज्ञा किए कुछ क्रोध ज्ञान में के लिए अति संग्रह संजो कर कोई अनल प्रगट चंदन से होई बारम्बार सको मुनि करही निरूपण ज्ञान मैं अपने मन बैठ तब करी हूँ विविध अनुमान क्रोध की द्वैत बुद्धि बिनु द्वैत की बिनु अज्ञान माया वश परिछिन्न जड़ जीव की ईश समान कभों की दुख सब कर हित ताके तेही की दरिद्र परम मनी जाके एक पर द्रोही की होई निशंका काम सुनी की रही अलग कलंका बस की रह दीज अनहित कीने क्रम की होई सुरी पी सीने कहूँ सुमति की खल संजामी शुभ गति पाव की पर त्रियगामी भव की परी पर आत्मा परमात्मा विंदक सुखी की होई कभू हरि निंदक राज की रही नीति बिनु जाने अग की रही हरि चरित बखाने पावन जस की पुण्य बिनि होई बिनु अग अजस की पावे कोई लागू की किछु हरि भक्ति समाना जेही गावे श्रुति संत पुराना हानि की जग यही सम किछु भाई भजिए न रामे न तनु पाही अग किछु नता सम कछु आना धर्म की दया सरी सरी जाना एहि विधि अमित चुगति मन गुनहु मुनि उपदेश न सादर सुनहु पुनि पुनि सगुन पछ वह रूपा तब मुनि बोले वचन सकोपा मूढ़ परम सीख देहु न मानसी उत्तर पर उत्तर बहु आनसी सत्य वचन विश्वास न करही बायसी वे सभी ते डरही सत्य सपच तब हृदय विशाला सपदी हुई पक्षी चंडाला लीन श्राप में शीर चढ़ाई नहीं कछु वह नदी न ताई तुरंत भयु में काग तब पुनि मुनि पद सिर नाही सुमरी राम रघुवंश मुनि हर्षित चल उड़ाई उमा जे राम चरण रत विगत काम मद क्रोध निज प्रभु में देखे जगत के ही सन करही विरोध सुनु खगेश नहीं कछु ऋषि दूषण उर प्रेरक रघुवंश विभूषण कृपा सिंधु मुनि मति करी घेरी ली नहीं प्रेम परीक्षा मोरी
मन वच क्रम मोहि निज जन जाना मुनि मति पुनि फेरी भगवाना ऋषि मम महत फीलता देखी राम चरण विश्वास विशेषी अति विषय पुनि पुनि वचिता ही सादर मुनि मोहिनी ने बोला ही मम परितोषी विद विधि कीना हर्षित राम मंत्र तब दीना बालक रूप राम कदल ध्याना करे हूँ मोहि मुनि कृपा निधाना सुंदर सुकर मोहि अति भावा सो प्रथम ही मैं तुम्हें सुनावा मुनि मोहि कछु काल तैराखा राम चरित मानस भाषा सादर मोहि अकथा सुनाई पुनि बोले मुनि गिरा सुहाई राम चरित्र सर गुप्त सुहावा शंभु प्रसाद तात में पावा तुम ही निज भगत राम कर जानी ताते मैं सब कहूँ बखानी राम भक्ति जिनके उर नाही कभो न तात करिए तिन पाही मुनि मोहि विविध भति भांति समझाया मैं स प्रेम मुनि पद सिरुनावा निज कर कमल पर थी मम सीता हर्षित आशीष दीने मुनिषा राम भक्ति अविरल हो तोरे बसे सदा प्रसाद बमोरे सदा राम प्रिय हो तुम्हें शुभ गुण भवन अमान काम रूप इच्छा मरण ज्ञान विराग निधान जय आश्रम तुम्हें बसब पुनि सुमृत श्री भगवान त्याप ही तही न अविद्या जो जन एक पर्यंत काल क्रम गुण दोष सुभाऊ कछुक दुख है तुम्हें न व्याप ही काऊ राम रहस्य ललित विधि नाना गुप्त प्रकट इतिहास पुराना बिनु श्रम तुम्हें जानब सब सो हूँ नित नव नेह राम पद हो हूँ जो इच्छा करी हऊ मन माही हरि प्रसाद कछु दुर्लभ नाही सुनि मुनि आशीष सुनु मति धीरा ब्रह्म गिरा भई गगन गंभीरा एवं अस्तु तव बच मुनि ज्ञानी यह मम भगत करम मन बानी सुनि नबगीरा हरस मोहि भय हूँ प्रेम मगन सब संशय गय हूँ करी विनीति मुनि आय सुपायूँ पद सरोज पुनि पुनि सिरुनाही हरस सहित एहि आश्रम आय हूँ प्रभु प्रसाद दुर्लभ बर पायूँ यहाँ बसत मोहि सुनु खग ईसा बीते कल्प सात अरुबीसा करऊँ सदा रघुपति गुण गाना सादर सुनहि विहंग सुजाना जब जब अवधपुरी रघुबीरा धरई भक्त हित मनुज शरीरा तब तब जाई रामपुर रहूं शिशु लीला बिलों की सुख लहूं पुनि पुनि उर राखी राम शिशु रूपा निज आश्रम आयऊं खग भूपा कथा सकल मैं तुम्हें ही सुनाही काग देह जेहि कारण पाई करहूं तात सब प्रसन्न तुम्हारी राम भक्ति महिमा अति भारी ताते यह तन मोहि प्रिय भयऊ राम पद नेह निज प्रभु दर्शन पायऊ गए सकल संदेह यहाँ पर काक भुसुंडी जी गरुड़ जी से कह रहे हैं कि जिस कारण से मैंने कोई की देह पाई वह सारी कथा आपको सुना दी हे तात मैंने आपके सब प्रश्नों के उत्तर कहे आह ये राम भक्ति बड़ी भारी महिमा है मुझे अपना शरीर किस इसलिए प्रिय है कि इसमें मुझे श्री राम जी के चरणों का प्रेम प्राप्त हुआ इसी शरीर से मैंने प्रभु के दर्शन पाए और मेरे सब संदेह जाते रहे बोल श्यावर रामचंद्र भगवान की जय मास प्रायण 29वां विश्राम जय श्री राम जय श्री राम।